हेलो दोस्तों, पाल इंजीनियरिंग में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे पास इंटेक्स का होम थिएटर आया है रिपेयर होने के लिए, जिसका मॉडल IT2675 है। इसमें प्रॉब्लम आवाज़ की है, ये हमिंग करता है। इसकी आईसी गई है। हम इसको आईसी कैसे लगाते हैं आपको दिखाएंगे, निकाल के भी और डाल के भी दिखाएंगे। तो वीडियो पूरा वॉच कीजिए, आपको चला के दिखा देते हैं एक बार। दोस्तों देखो, इसमें गौर से सुनोगे आवाज़ तो इसमें बूम का आवाज़ आता है। ये ज़्यादातर आईसी का फॉल्ट होने से ही होता है। ये मेन फिल्टर फट गया है। आपको दिखाते हैं, वीडियो पूरा देखिए। इसमें बूम की आवाज़ आ रही है। ये देखिए, ये 20-30 आईसी लगी हुई है इसमें, एक बीच में आईसी फटी हुई है। वो अभी चेक करते हैं, देखते हैं कौन कौन सी आईसी सही है, कौन सी खराब है। दोस्तों, यहाँ वोल्टेज चेक करते हैं। सबसे पहले 12 वोल्ट, वन साइड के 12 वोल्ट आ रहे हैं, वन साइड के 12 वोल्ट गायब हैं। ये शॉर्ट है आईसी। देखिए, आईसी पे यहाँ पे वोल्टेज नहीं आने चाहिए, शॉर्ट है आईसी। अभी आईसी निकाल लेंगे, कहिए की मदद से निकालेंगे आईसी ब्रश से। हमारे ये तरीका बहुत अच्छा हमें लगता है, बहुत ही आराम से, बहुत ही आसान तरीके से निकल जाती हैं आईसी। दोस्तों, कोई भी काम करना है तो बहुत आसान तरीके से आराम से करना है, बस सावधानी बरतनी ज़रूरी है। इलेक्ट्रॉनिक में हो, कोई भी काम हो, आप सावधानी से करेंगे तो सक्सेसफुल ज़रूर होंगे। आराम से ब्रश मार के निकालना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। आईसी निकालने के सोल्डिंग अनसोल्ड करने के लिए बहुत से तरीके होते हैं, लेकिन हमें ये तरीका हमें पसंद है। ये तरीका हमें अच्छा समझ में आता है, बहुत ही आसान तरीके से निकाल जाती है आईसी। अभी एक एक आईसी निकालेंगे। तो दोस्तों, आईसी ज़्यादातर हाई वोल्टेज में ख़राब होती हैं, या ओवर टाइम चला दिया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा चला दिया जाए, इस वजह से आईसी ख़राब होती है। तो इस चीज़ में थोड़ा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आईसी ख़राब होती है ज़्यादातर हाई वोल्टेज में ही ख़राब होती हैं। ट्रांसफार्मर में ज़्यादा वोल्टेज जाएंगे तो वो आउटपुट भी ज़्यादा से ज़्यादा देगा, जिससे 20-22 वोल्टेज हो जाएंगे, वो आईसी फट जाएंगी। ब्रिज रेक्टिफायर भी तक जाते हैं इस वजह से। दूसरी भी आईसी उसी तरीके से निकाल लेंगे। वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर दिया हूँ, कट कर दिया हूँ थोड़ी सी वीडियो, इन्होंने बहुत टाइम लग जाता है। भी आईसी निकाल के दिखाते हैं आपको डाल के। यहाँ पे वोल्टेज की मिसिंग है, देखेंगे किस वजह से वोल्टेज मिस है। डायोड के जरिए आते हैं, यहाँ पे वोल्टेज आ रहे हैं, प्रॉपर वोल्टेज। ये देखिए, हमें फॉल्ट ये मिला, एक डायोड का सिरा उखड़ा हुआ मिला, ओपन मिला, जिसकी वजह से हमें वोल्टेज नहीं मिल रहे थे वहाँ पे। तो पहले इसे सोल्ड कर लेंगे, फिर उसके बाद वोल्टेज चेक करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये डायोड इसी पॉइंट में आता है जिसमें हमें वोल्टेज मिसिंग मिल रही थी। अब लाइन दे के देखते हैं, झक लगा के वोल्टेज आए कि नहीं आए। दोस्तों, इसमें 12-0-12 का ट्रांसफार्मर ज़्यादातर होम थिएटरों में यूज़ होता है, जिसमें बीच वाली
12 रहेगा, फिर 0 रहेगा ग्राउंड यानी, फिर 12 रहेगा। 3 होम थिएटर में डबल सप्लाई चलती हैं। ये देखिए वोल्टेज एकदम प्रॉपर हो गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वोल्टेज चेक कर लेते हैं। पिन पे सारे पिन पे आ रहा है वोल्टेज। अब आईसी डाल देंगे इसमें। आईसी की पिन टेढ़ी है, थोड़ा सा सीधा कर लीजिए अगर आप डाल रहे हो तो। रखी रहती हैं इसी वजह से टेढ़ी हो जाती हैं। बहुत ही आराम से करना है ये काम, वरना एक भी टांग टूट गई तो आईसी ख़राब हो जाती है, फिर यूज़ में नहीं आ सकती। दोस्तों आईसी हमने लगा लिया है, पेस्ट टाइट कर दिया। अब ये सोल्ड करके आप लोगों को दिखाते हैं। सोल्ड करने के बाद आप लोगों को दिखाते हैं। दोस्तों सोल्ड कर लिया है आईसी, अभी साफ़ करके दिखाते हैं। ये देखो साफ़ कर दिया हमने। पेट्रोल से साफ़ करते हुए कर सकते हो या थिनर से साफ़ कर सकते हो, जिस चीज़ से चाह भी बजा के आप लोगों को दिखाते हैं कैसे बजा। तो दोस्तों देखिए बहुत अच्छा वर्क कर रहा है, चल रहा है अभी तक कोई दिक्कत नहीं। तो आप भी आइएगा तो घर पे भी रिपेयर कर सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक यू ऑल।